हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑल इंडिया में आपका स्वागत है। दोस्तों सभी गुड मॉर्निंग। आज हम इस वीडियो में 25 मई 2019 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, व्लादिमीर जेलेंस्की ने हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? ऑप्शन है ब्राजील, ऑप्शन बी यूक्रेन, ऑप्शन सी कनाडा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो ऑप्शन बी यूक्रेन। अब बात करते हैं इनकी कैपिटल और करेंसी की, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों हाल ही में RSBJ का एग्जाम हो रहा है जिसमें कैपिटल और करेंसी सभी शिफ्टों में पूछी जा रही है। तो ये इसके बारे में डिस्कस कर देता हूँ क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम की दृष्टि से। चलो मैं बताता हूँ। यूक्रेन ये एक यूरोपीय देश है जिसकी कैपिटल है कीव। यूक्रेन की कैपिटल की पूछी जाए तो कीव हो जाएगी। और यूक्रेन की जो करेंसी है वो है रेवेनिया। यूक्रेनिया रेवेनिया यह यूक्रेन की करेंसी है। बात करें कनाडा। कनाडा एक नॉर्थ अमेरिकी कंट्री है जिसकी कैपिटल है ओटावा। कनाडा की कैपिटल की बात करें तो कनाडा की कैपिटल है ओटावा। और कनाडा करेंसी की बात करें तो कनाडा की करेंसी है डॉलर। ब्राजील ब्राजील एक साउथ अमेरिकी कंट्री है। साउथ अमेरिकी कंट्री है ब्राजील। ब्राजील की कैपिटल है ब्रासिलिया। ब्रासिलिया है ब्रासिलिया साउथ ब्राजील की कंट्री है। ब्राजील की कैपिटल क्या है? ब्रासिलिया है। और ब्राजील की करेंसी की बात करें तो है ब्राजीलियन रियल। ब्राजील रियल ब्राजील की करेंसी है और ब्राजील की कैपिटल है ब्रासिलिया। तो दोस्तों पहले का राइट आंसर होगा बी। हाल ही में जेलेंस्की व्लादिमीर जेलेंस्की को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो उन्होंने लिए यूक्रेन के राष्ट्रपति के रूप में। आगे चलते क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर। हाल ही में भारत के सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीशों की नियुक्ति हुई है? ऑप्शन है 2, ऑप्शन बी 3, ऑप्शन सी 4, ऑप्शन डी 5। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 4। हाल ही में भारत के सर्वोच्च न्यायालय में 4 न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा। जगन मोहन रेड्डी किस राज्य के CM के रूप में शपथ लेंगे? ऑप्शन है तमिलनाडु, ऑप्शन बी कर्नाटक, ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। दोस्तों ये क्वेश्चन एग्जाम दृष्टि बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि आंध्र प्रदेश राज्य के CM के रूप में शपथ कौन लेंगे या आंध्र प्रदेश राज्य के पिछले CM कौन थे। तो दोस्तों आंध्र प्रदेश राज्य के जो पूर्व CM थे इससे पहले वो थे चंद्रबाबू नायडू। आपको पता होगा कि आंध्र प्रदेश के CM थे चंद्रबाबू नायडू, लेकिन अब आंध्र प्रदेश नए CM बनेंगे जगन मोहन रेड्डी। तो आपसे पूछा जा सकता है आंध्र प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो जगन मोहन रेड्डी। आपको आंसर क्या आना है? कर्नाटक की बात करें, आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती है। इससे पहले आंध्र प्रदेश कैपिटल आंध्र प्रदेश की 2 कैपिटल है अमरावती और हैदराबाद। लेकिन मुख्य कैपिटल के बारे में पूछा जाए आपसे तो आंध्र प्रदेश कैपिटल होगी अमरावती। अगर आपको ऑप्शन में 2 ऑप्शन आ जाए हैदराबाद और अमरावती तो आपको अमरावती पर टिक करना है क्योंकि आंध्र प्रदेश की मुख्य कैपिटल है। तेलंगाना की मुख्य कैपिटल की बात करें तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद। आगे बात करें कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलोर। कर्नाटक के मुख्यमंत्री HD कुमारस्वामी। HD कुमारस्वामी कर्नाटक के मुख्यमंत्री है। तमिलनाडु की बात करें तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री इडिप्पा पलनस्वामी। इडिप्पा पलनस्वामी वहाँ के तमिलनाडु के मुख्यमंत्री इडिप्पा पलनस्वामी। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बात करें जगनमोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश के नए CM होंगे। इससे पहले चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी आंध्र प्रदेश। आज चलते क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। OECD की रिपोर्ट के अनुसार भारत की अर्थव्यवस्था में सन 2020 तक कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन है 7.5% की वृद्धि होगी। आज चलते क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। ADB रेलवे ट्रैक विद्युतीकरण के लिए भारत को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण प्रदान करेगा? ADB की फुल फॉर्म होती है एशियन डेवलपमेंट बैंक। ADB की फुल फॉर्म होती है, आपसे पूछा जा सकता है ADB की फुल फॉर्म क्या है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक है और जिसका मुख्यालय फिलीपींस की राजधानी मनीला में स्थित है। ऐसे में कई बार पूछा होगा ADB का मुख्यालय कहाँ स्थित है, हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो है मनीला में, फिलीपींस की राजधानी मनीला में। तो ADB रेलवे ट्रैक विद्युतीकरण के लिए भारत को कितने मिलियन डॉलर प्रदान करेगा, ऋण प्रदान करेगा? तो A 700 मिलियन, B 750 मिलियन, C 800 मिलियन, डी में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी 750 मिलियन। ADB है जो भारत में रेल विद्युतीकरण के लिए 750 मिलियन ऋण प्रदान करेगा, 750 मिलियन डॉलर का ऋण प्रदान करेगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की ओर।
विदेश मंत्रियों के परिषद की SCO बैठक कहाँ आयोजित की गई? ऑप्शन ए नई दिल्ली, ऑप्शन बी बिशकेक, ऑप्शन सी मुंबई, ऑप्शन डी लंदन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बिशकेक में। आज चलते क्वेश्चन नंबर 7 की ओर। भारतीय महिला फुटबॉल लीग चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सेतु FC ने जीता है। क्वेश्चन नंबर 8वां। केरल की एकमात्र दलित महिला सांसद के रूप में किसे चुना गया है? ऑप्शन ए सौम्या मोइली, ऑप्शन बी विक्टोरिया रश्मि, ऑप्शन सी रम्या हरिदास, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी रम्या हरिदास। हाल ही में जो केरल की एकमात्र दलित महिला सांसद के रूप में रम्या हरिदास को चुना गया है। आगे चलते क्वेश्चन नंबर 9वां। हाल ही में किस देश ने साइन 2 मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? ऑप्शन ए अफगानिस्तान, ऑप्शन बी पाकिस्तान, ऑप्शन सी ईरान, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी पाकिस्तान। हाल में पाकिस्तान ने साइन 2 मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसको जो इंपोर्टेंट कर लीजिए। ये एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन में आपके RRB का जो एग्जाम हो रहा है उसमें पूछा जा सकता है क्वेश्चन। अफगानिस्तान की बात करें तो अफगानिस्तान कैपिटल है काबुल और अफगानिस्तान की जो करेंसी है वो है रुपया। पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान कैपिटल है इस्लामाबाद और पाकिस्तान की करेंसी वो है रुपया। ईरान की बात करें तो ईरान की कैपिटल है तेहरान। ये आपको ध्यान रखनी है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। अडानी ग्रुप भारत के बाहर किस देश में अपना पहला कंटेनर टर्मिनल स्थापित करेगा? क्वेश्चन नंबर 10 वापस बोलता हूँ मैं एक बार। अडानी ग्रुप भारत के बाहर किस देश में अपना पहला कंटेनर टर्मिनल स्थापित करेगा? ऑप्शन ए नेपाल, ऑप्शन बी म्यांमार, ऑप्शन सी रूस, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी म्यांमार। जो अडानी ग्रुप है भारत के बाहर म्यांमार में अपना पहला कंटेनर टर्मिनल स्थापित करेगा। दोस्तों आज जितने 10 क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हुए। जो इससे 25 में 2019 के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर थे वो सभी मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हमारे जितने भी ऑल निजाम के सोशल मीडिया से भी लिंक दे रखे हैं। यहाँ पे आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। दोस्तों इस वीडियो को आप इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया होगा, वहाँ से जाकर आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ पर टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया होगा, वहाँ से जाकर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद आपको जितनी भी PDF हमारे द्वारा डाली जाती है उससे भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो दोस्तों इसके बाद आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे इंस्टा मोजो का लिंक है। यहाँ पे हमारे द्वारा PDF बनाई गई SSC, CGL, RRB JEE, ग्रुप D, MTS, SSC, MTS सभी की PDF आपको मिल जाएगी। मात्र 12 से जितने प्रीवियस ईयर पेपर हुए थे वो सभी की PDF आपको 10-12 रुपये मिल जाएगी। तो आप PDF जब आपको ये प्राप्त हो जाए तो टेलीग्राम पे जाकर इस PDF को प्राप्त कर लेना। उसके बाद जब आप इस PDF को ओपन करोगे तो आपको इस लिंक पर क्लिक कर सकते हो डायरेक्ट, तो आप इंस्टा मुझे पहुँच सकते हो। और हमारे द्वारा जो भी PDF बनाई गई है प्रीवियस पेपर के लिए, प्रीवियस पेपर की, वो सभी आपको यहाँ मिल जाएगी। फेसबुक पर हमें ज्वाइन कर सकते हो। इस PDF को खोलने के ओपन करने के बाद आप यहाँ पर क्लिक कर देना, तो आप डायरेक्ट हमारे फेसबुक पेज पे पहुँच जाओगे। आप इंस्टाग्राम क्लिक करोगे तो हमारे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हो, ट्विटर पर भी हमें फॉलो कर सकते हो। दोस्तों इस पेज को ओपन करने के बाद आप इस लिंक पर क्लिक करोगे रेड बटन पर, तो आप डायरेक्ट हमारे ऑफिशियल चैनल, हमारे यूट्यूब चैनल पहुंच जाओगे ऑल इन निजाम। अगर आपको सर्च करने पर ऑल इन निजाम चैनल नहीं मिले तो आप इस पर क्लिक कर देना इस रेड बटन पर, तो आप डायरेक्ट ऑल इन निजाम चैनल पर पहुंच जाओगे। दोस्तों चैनल पर पहुंचने के बाद आपको सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। उसके बाद उस सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर देना है, जिससे हमारे द्वारा जो भी वीडियो डाली जाए वो सबसे पहले आपको प्राप्त होगी, जिससे आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। दोस्तों इस वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।